नमस्कार, मेरा नाम है तापस और हेल्थ वेल्थ चैनल पे आपका स्वागत है। जब आप घर साफ करते हैं या फिर आप रास्ते से जा रहे हैं, नाक में धूल मिट्टी का जाना आम बात है। लेकिन कुछ लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा परेशानी का कारण हो सकता है। हाँ, मैं उन्हीं लोगों के बारे में बात कर रहा हूँ जिन्हें धूल से एलर्जी है, यानी कि डस्ट एलर्जी है। डस्ट एलर्जी की वजह से आपको जो प्रॉब्लम हो सकता है वो है आँख और नाक से पानी गिरना, लगातार छींक होना, खांसी होना, सांस लेने में तकलीफ और स्किन पे रैश होना। तकलीफ का दूसरा नाम है डस्ट एलर्जी। लेकिन इस तकलीफ से छुटकारा पाने का एक बहुत ही आसान तरीका है। आप किसी भी मेडिसिन शॉप में जाइए और आप एंटी एलर्जी टैबलेट खरीद लीजिए। क्यों, मैंने सही कहा ना? क्या आप भी ऐसा ही करते हैं? कुछ लोग तो एंटी एलर्जी टैबलेट को नींद की दवाई की तरह भी यूज़ करते हैं। अगर आप भी उन लोगों में से हैं तो प्लीज़ इसे इमीडिएटली बंद करें। अच्छा, तो बहुत लोग सोचते हैं कि एंटी एलर्जिक दवाई में कम साइड इफ़ेक्ट होता है नींद की दवाई की तुलना में। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि एंटी एलर्जिक या एंटी हिस्टामिन मेडिसिन्स में भी बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम, हार्ट रेट का कम हो जाना, गला और मुंह सूख जाना, टॉयलेट करने में प्रॉब्लम, यहाँ तक कि ब्लड प्रेशर का कम हो जाना। ये सब एंटी हिस्टामिन्स के साइड इफ़ेक्ट्स हैं। आप अगर डॉक्टर्स की माने तो जिनको टॉयलेट करने में प्रॉब्लम है या फिर हार्ट का प्रॉब्लम है, उन्हें ये सब दवाइयाँ नहीं लेनी चाहिए। तो किसी तरह का एंटी एलर्जिक दवाई लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिए। लेकिन सिर्फ ये बोलने के लिए मैंने ये वीडियो नहीं बनाया, बल्कि मैंने आपको ये बोलने के लिए वीडियो बनाया है कि आप अगर कुछ बातों का ध्यान रखें, आप अपने एलर्जी की प्रॉब्लम को कंट्रोल कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं वो कौन सी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखना है। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स यानी कि साग सब्जी आपके शरीर के विटामिन्स और मिनरल्स की ज़रूरत को पूरा करता है, आपके इम्यूनिटी को बढ़ाता है, जो एलर्जी के प्रभाव को कम करता है। ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो एलर्जी के साथ फाइट करने में हेल्प करता है। खास करके आंखें लाल हो जाना, स्किन पे रैश होना, इन सब प्रॉब्लम के साथ ग्रीन टी फाइट करता है। घी एक बहुत ही अच्छा चीज़ है एलर्जी को कम करने के लिए। एक चम्मच घी अगर आप कॉटन में लगा के और उस कॉटन को आप अपने शरीर में जहाँ पर भी आपको रैश हुआ है वहाँ पे लगाते हैं तो फिर जलन कम होता है। और अगर आप एक चम्मच घी रोज़ खाते हैं तो फिर ठंड लगना यानी कि कोल्ड और एलर्जी का जो प्रॉब्लम है उसका रिस्क भी कम होता है। अगर आपको सर दर्द है या फिर नाक और आँख से पानी निकल रहा है तो फिर आप अगर गर्म पानी में कुछ ड्रॉप्स यूकैलिप्टस ऑयल मिला के उसका स्टीम, उसका जो वेपर अगर नाक में लेते हैं तो फिर इससे बंद नाक खुल जाता है। नाक के अंदर एलर्जी की वजह से जो प्रॉब्लम होता है वो भी आपको कम महसूस होता है। तो अभी मैंने आपको जितने भी उपाय बताए ये सब घरेलू तरीके हैं डस्ट एलर्जी को या फिर एलर्जी को कम करने का। लेकिन अगर ये सब ट्राई करने के बाद भी आपको प्रॉब्लम होता है तो फिर ज़रूर आप डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अभी तक मैंने आपको जो कुछ भी बताया इस वीडियो में, कुछ लोगों को शायद ये सब बातें पहले से पता होगा और कुछ लोगों को शायद ये वीडियो देखने से पहले कुछ बातें पता नहीं होगा। लेकिन अगर आपको लगता है आपके दोस्त या कोई भी किसी को भी इस वीडियो देखने से फ़ायदा हो सकता है, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आपको और भी कुछ पता है, कुछ आप बोलना चाहते हैं जिससे किसी को फ़ायदा हो सकता है डस्ट एलर्जी से, आप काइंडली आप कमेंट्स में बताएं मुझे। आज के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे मेलो।